फैक्ट नंबर 1, गोल्ड फिश अपनी आंखें कभी भी बंद नहीं करती। फैक्ट नंबर 2, यदि धरती पर मौजूद सभी जीवों की दौड़ कराई जाए तो इंसान सबसे लंबे समय तक भागेंगे। फैक्ट नंबर 3, शीशे के सामने खड़े होकर बोलना आपके मेंटली मजबूत बनाता है। फैक्ट नंबर 4, पूरे जीवन में हम सांस के जरिए 20 किलो से ज़्यादा धूल मिट्टी अपने अंदर खींच लेते हैं। फैक्ट नंबर 5, जब इंसान रोना शुरू करता है तो वह और भी पुरानी बुरी बातों को याद करने लगता है ताकि थोड़ा और ज़्यादा रोया जा सके। फैक्ट नंबर 6, दुनिया में सिर्फ 2% ही व्यक्ति ऐसे हैं जिनकी आंखों का रंग हरा है। फैक्ट नंबर 7, मनुष्य की आईब्रो हर 2 महीने में बदलती रहती है।